हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं एएसआर सर्विस सेंटर। सर्विस सेंटर में आपका स्वागत है। मैं हूं अमरजीत फ्रॉम उत्तर प्रदेश गोरखपुर से। आज हम आप लोग को एलजी का सिंगल डोर का 130 लीटर का फ्रिज है, इसका हम आप लोग को वायरिंग डायग्राम और इसका थर्मोस्टेट किस तरह से चेक करेंगे, इसका वायरिंग किस तरह से रहता है, इसका बल्ब खराब होने पर किस तरह से चेंज करेंगे, ये सब के बारे में हम आप लोग को दिखाने वाले हैं, बताने वाले हैं। इसका वायरिंग किस तरह से रहता है, कौन सा वायर कहाँ पर जाता है, छोटा फ्रिज में और बड़ा फ्रिज में क्या डिफरेंस रहता है, ये वीडियो में यही सब हम बताने वाले हैं, दिखाने वाले हैं। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं कि हमारा जो छोटा फ्रिज है, लेकिन कंप्रेसर वगैरह, सक्शन, रिचार्ज, रिले वगैरह सब कुछ इसमें सेम ही है। कनेक्शन वगैरह भी थोड़ा सा ज़्यादा कुछ नहीं है, डिफिकल्ट नहीं है, जिसमें हम आप लोग को ये सब के बारे में दिखाने वाले हैं। अगर आपको मालूम है तो वीडियो को स्किप कर सकते हैं, नहीं मालूम है तो पूरा वीडियो देखें। ये वीडियो आपके हेल्प के लिए। सब्सक्राइब करें हमारे इस चैनल को और इस बेल घंटी को भी साथ में दबा दे, क्लिक कर दे, जिससे हम कोई सा भी दूसरा वीडियो बनाए आपको सबसे पहले मिले और इसका लाभ उठा सके। और इसका भी देख सकते हैं वायरिंग डायग्राम अगर देखा जाए, सर्किट डायग्राम देखा जाए तो यहाँ पर देख सकते हैं कैसा है। इसको भी जो यहाँ पर डायग्राम फेस और न्यूट्रल दिया हुआ है, डायरेक्ट ही दिया हुआ है। यहाँ पर देख सकते रहेंगे ये है। यहाँ पे एक फेस वायर एग्जाम्पल हम पकड़ लेते हैं। फेस वायर हमारा जो आता है थर्मोस्टेट को जाता है, थर्मोस्टेट से निकल के डायरेक्ट जो है हमारा ओवरलोड प्रोटेक्शन को जाता है, ओएलपी को जाता है, जिसे कहते हैं ओवरलोड प्रोटेक्शन। वो ओएलपी से लेकर के निकल करके यहाँ से आता है कंप्रेसर के कॉमन को आता है। उसके बाद न्यूट्रल वायर जो हमारा आता है यहाँ से, ये डायरेक्ट हमारा जो है पीटीसी स्टार्टर है, जो यहाँ पे जो रिले है, पीटीसी रिले है, यहाँ पे आता है। यहाँ से ही जो है फेस वायर जो है लैंप बल्ब को जाता है और नीचे से यहाँ से डोर स्विच को भी जाता है। यानी कि सीधा सीधा इसमें कनेक्शन है, कोई ज़्यादा कुछ टेक्निकल नहीं है। यानी कि न्यूट्रल जो यहाँ पर डायरेक्ट जो हमारा रिले को आ रहा है, ओवरलोड थर्मोस्टेट से कंट्रोल होकर के ओवरलोड से होकर के कंप्रेसर को आता है। बस इसमें जो मेन फंक्शन इसका यही थर्मोस्टेट ही है, जिससे हमारा ये कंट्रोल होता है। बाकी जो बड़ा एसी आता है, फ्रिज आता है, तो थोड़ा सा चेंज रहता है, उसमें भी सेम टू सेम रहता है, लेकिन थोड़ा सा उसमें कनेक्शन वगैरह हर एक चीज़ थोड़ा डिफरेंस आता है। लेकिन इसमें हमारा जो मेन पार्ट्स है देख सकते हैं कि 3 इंच है। एक थर्मोस्टेट, ओवरलोड, पीटीसी रिले, डोर स्विच, बल्ब, कंप्रेसर, यानी कि ये जो है पूरा फ्रीजर का पार्ट्स है। यहाँ पर देख सकते हैं इसका रेटिंग वगैरह देख सकते हैं कितना है। वोल्टेज वगैरह सेम है, 240 वोल्टेज पर है। रेफ्रिजरेंट जो है सेम है, इसमें 134A का रेफ्रिजरेंट है। चार्ज और 60 ग्राम ओनली गैस में चार्ज होगा। पावर वगैरह देख सकते रहेंगे 68 वाट का है और इसका साइज वगैरह देख सकते रहेंगे कितना छोटा है। यहाँ पर देख सकते रहेंगे तो काफ़ी छोटा है, जो हमारे दुकान वगैरह के लिए, घर के लिए, मेडिकल शॉप वगैरह के लिए नॉर्मल यूज किया जाता है। तो भी हम इसको दिखाते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते रहेंगे, इसके अंदर का हम खोल कर दिखाते हैं कुछ किस क्या पार्ट्स रहता है। यहाँ से दरवाजा देख सकते हैं, सिंगल डोर का ही है। ये वीडियो को हमने थोड़ा फास्ट कर दिया है क्योंकि ये थोड़ा हमारा वीडियो लंबा हो जाता था, इसलिए हम फास्ट कर दिए हैं। ये यहाँ पर देख सकते रहेंगे, यहाँ से हम थर्मोस्टेट का नॉब है, यहाँ पर देख सकते हैं खराब हो चुका है, हीट होकर के जल गया है, जिससे वो लूज हो गया, जिससे सेटिंग वगैरह नहीं हो पाता था, फुल रहता था, इसमें आइस जमता था। ये फ्रिज में जो हमारा प्रॉब्लम था, आइस जमता था। कारण यही है, इसका जो हमारा सेलेक्टर स्विच है वो खराब हो गया था, जिससे हमारा थर्मोस्टेट जो है फुल पे था और आइस जम रहा था, कंटिन्यू कट ऑफ नहीं हो पा रहा था। उसके बाद इसको खोलने के लिए यहाँ पर देख सकते थर्मोस्टेट है, थर्मोस्टेट खोलने के लिए यहाँ से हम इसको स्क्रू है, स्क्रू के यहाँ से इस तरह से खोल लेना है, जैसा कि आप लोग देख सकते रहेंगे। बाकी अगर दूसरा कोई मॉडल है तो कोई बात नहीं, अब उसके मॉडल के अलग अलग कंपनी अलग अलग तरीके से बनाती है, लेकिन ये एलजी का मॉडल में कुछ इस तरह से टाइप का है, यहाँ पर इस तरह से मॉडल का है। इसको हम यहाँ से खोल लेते हैं। खोलने के बाद हमें सावधानी से देखना है, क्योंकि इसमें वायर वगैरह देख सकते रहेंगे, कनेक्शन वगैरह है, ये निकल सकता है, टूट सकता है, तो हमें सावधानी से निकाल लेना है। तो यहाँ पर देख सकते रहेंगे, यहाँ पर भी अंदर में हमारा ज़्यादा कुछ नहीं है, जैसा कि आपने डायग्राम में देखा था। इसमें बल्ब है, बल्ब के यहाँ पर देख सकते हैं जो बल्ब है और एक थर्मोस्टेट है और डोर स्विच है। यहाँ पर 3 पार्ट्स ही लगा हुआ है। उसी तरह से आप देख सकते रहेंगे, जैसा कि यहाँ पर डायग्राम देख सकते रहेंगे क्या चीज़ आ रहा है। यहाँ पर देख सकते हैं येलो वाला जो वायर आ रहा है हमारा थर्मोस्टेट में इन हो रहा है, और ब्लैक वाला वायर जो है ये हमारा जो है यहाँ रिले को जा रहा है, रिले से होकर के कंप्रेसर को जा रहा है, ओवरलोड को जा रहा था वहाँ से फिर कंप्रेसर को जाता है। जैसा कि आप देख सकते रहेंगे, यहाँ पर ये येलो वायर आया और ब्लैक वायर हमारा यहाँ से जा रहा है, रिटर्न जा रहा है थर्मोस्टेट। बस ये सीरीज में है, एक इन हुआ एक आउट हुआ है, इसमें ज़्यादा कुछ डिफिकल्ट नहीं है, जैसा कि आप लोग देख सकते रहेंगे। और येलो वायर जो है वहाँ से हमारा जो आ रहा है एक डायरेक्ट बल्ब के लिए गया है, और ये देख सकते हैं ब्लू कलर का ये हमारा डोर स्विच को आ रहा है, डोर स्विच से होकर के ये आगे जा रहा है, जैसा कि आपने डायग्राम में देखा था।
तो इस तरह से ज़्यादा साधारण सिंपल है, ज़्यादा कोई प्रॉब्लम नहीं है ये इसमें। उसके बाद हम यहाँ पर बल्ब हमने जो है निकाला था, यहाँ बल्ब हम चेंज करके आप लोग को दिखाते हैं। बल्ब के देख सकते हैं हमारे पास ये जो है 15 वाट का बल्ब है। तो कुछ इस तरह से फ्रिज का बल्ब आता है। तो यहाँ से आप देख सकते हैं मॉडल कंपनी का है, यहाँ पर देख सकते हैं इसको चेंज करते हैं। तो यहाँ पर पीछे देख सकते हैं इसका होल्डर लगा हुआ है। तो हमने खोल लिया था, लेकिन नहीं खोलते तो हम नीचे से भी आसानी से लगा सकते हैं, लेकिन हमने खोल लिया था। तो यहाँ से जिसके पीछे से हम यहाँ से घुसा करके टाइट कर देते हैं, जैसा कि आप लोग देख रहे हैं। तो कोई सा फ्रिज रहता है, इसमें होल्डर रहता है कुछ इस तरफ से, कोई भी आपका जो है प्लग टाइप मिल जाएगा, ये थ्रेड टाइप है। तो ज़्यादातर इस तरह से हम लगा देंगे, थ्रेड टाइप तो है। तो इस तरह से हमारा वापस जो है देख सकते कंट्रोल वगैरह हमारा फिक्स हो चुका है। यहाँ पर जो हमने जो नॉब था उसको हमने निकाल दिया था, इसको प्लायर से हमने सेटअप कर लिया था। 3.3 नंबर पर रखा है, 3-4 नंबर पर रखा है। उसके बाद यहाँ से हमने स्विच चालू किया, स्विच ऑन किया। यहाँ पर देख सकते रहेंगे हमारा फ्रिज चालू हो गया है, बल्ब वगैरह भी देख सकते रहेंगे ऑन हो गया है। और यहाँ पर देख सकते रहेंगे उसके बाद हमारा डोर स्विच वगैरह भी देख सकते रहेंगे, ये भी हम पुश अप करते हैं, बंद चालू करते हैं, ये भी हमारा वर्क कर रहा है। इसका मतलब इस तरह से आप कोई सा भी वायरिंग डायग्राम वगैरह है तो आप देख सकते हैं। बल्ब खराब होता है इस तरह बल्ब आप चेंज कर सकते हैं। अगर तो आशा करता हूँ आपको जरूर कुछ जानने को सीखने को मिला रहेगा। तो क्या आशा करता हूं आपको यह वीडियो में जरूर कुछ सीखने को मिला है। अगर आपको कुछ सीखने को मिला है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और बेल ऑन कर दें, जिससे हम कोई सा भी और वीडियो बनाएं तो आपके पास भेज सके, देख सके। आप देख सकते हैं हमारे इस SR सर्विस सेंटर के चैनल पर बहुत सारे टेक्निकल वीडियो हैं, जो हमारा होम इक्विपमेंट, जो घर में यूज होने वाले इक्विपमेंट रहते हैं, इलेक्ट्रिकल आइटम रहते हैं, जैसे वॉशिंग मशीन, फ्रिज, एयर कंडीशनिंग, मोटर, हर एक चीज का जो है टेक्निकल वीडियो बनाया हुआ है। अगर आप सीखना चाहते हैं, आप अगर ITI डिप्लोमा या कुछ भी कोर्सेस कर रहे हैं, आप नए फील्ड में हैं, तो ये वीडियो ये चैनल हमारा आपके हेल्पफुल के लिए है। आपको इस पे हर चीज जो है थ्योरेटिकली से लेकर के प्रैक्टिकली वीडियो बनाया जाएगा। और आप हमें कमेंट कर सकते हैं आपको क्या चीज सीखना है, उस हिसाब से हम आप लोग को टेक्निकल वीडियो बनाकर देंगे और आप लोग का हेल्प होगा। और हम आप लोगों से रिक्वेस्ट ये भी करेंगे, आप जो है नए टेक्नीशियन, नए लोग का आप भी हेल्प जरूर करें। ये वीडियो को आप जो है अधिक से अधिक लोग तक शेयर करें, जिससे वो लोग भी सीख सके, देख सके। आशा करता हूं आपको ये वीडियो में जरूर कुछ सीखने को मिला है। आज आपका दिन शुभ हो। थैंक यू फॉर वॉचिंग।